कट। अस्सलाम वालेकुम। ये हमने रॉड इसका उतारा है, ये रॉड गल गया था बिल्कुल, ये है लोहे का, और अभी जो हमने लगाया ये स्टील का लगाया है, और ये काफ़ी पुराना था, इसको हमने रिपेयर किया, अभी न्यू किया है इसे, पेंट वगैरह किया इसको, और ये ऐसे घर में पड़ा हुआ था, हमने बोला चलो इसको नया करते हैं, और ये अभी टूट चुका है, और मैं चाह रहा हूँ कि ये अभी एक हमने चेंज किया तो हम इसको तीनों भी चेंज कर दें, और ये सॉलिड हो जाएगा, पक्का हो जाएगा। कोई कमेंट करना चाहती तो कर दो, रिकॉर्डिंग ऑन है। कुछ कमेंट करना कर रहे हैं। करना है तुम्हारी अपनी पेट में सोनी इनको क्या शर्म नहीं आती तुम है इसको शर्म सपोर्ट करना ऐसा बना के देख अल्लाह से बहुत मांगते यार मुझे बहुत देने मत दो बस बढ़िया हाथ रखो। ये अगर ये कोई बना के ले जाए तो ये साउथ इंडियन कभी नहीं बने पक्का है। ये बिफोर है और ये स्टेटमेंट कलर का चॉइस बना लिया। वाले लोग इंटरेस्ट लेते हैं उनको नई लाइफ अगर किसी भी चीज़ को लो रिसाइकलिंग में भी उनके इंटरेस्ट की है कि कैसे भी करनी चीज़ दोबारा जिंदगी मिल सकती है। क्या कमेंट्री करना बोल हाँ पेंडू लग रहा है ऊपर कुछ था नहीं वो वाले हमने रख के देखे ये रोकने का सिस्टम है, ये बेड बन जाता है, स्ट्रेट हो गया ना, इसको रोक लो। हाँ मैं तो के पास गई जब की पीऊंगी मैं तो अपनी भूल गई छाव तिलक सभी चीज